स्वागत है आपका न्यूज़ 14 भिवंडी में। इस वक्त हम मौजूद है भिवंडी रेलवे स्टेशन के पास, जो अंजूर फाटा और रहनाल के बीच में। बता दूं कि यहाँ पर रेलवे प्रशासन की ओर से बड़ी तोड़क कार्रवाई की गई। न्यूज़ 14 सच के साथ। भिवंडी रेलवे स्टेशन के पास रेलवे की बड़ी कार्रवाई। लक्ष्मण नगर झोपड़पट्टी में 300 अवैध झोपड़ियों पर चला बुलडोजर। भिवंडी रेलवे स्टेशन के समीप रेलवे की जमीन पर हुए अवैध कब्जे के खिलाफ रेलवे प्रशासन द्वारा बड़ी तोड़क कार्रवाई की गई। ये कार्रवाई लक्ष्मण नगर स्थित झोपड़पट्टी क्षेत्र में की गई, जहां रेलवे की जमीन पर बनाए गए अवैध निर्माणों को हटाया गया। जानकारी के अनुसार रेलवे प्रशासन की ओर से चलाए गए इस अभियान में करीब 250 से 300 झोपड़पट्टियों के खिलाफ तोड़क कार्रवाई की गई। कार्रवाई के दौरान भारी पुलिस बल और रेलवे सुरक्षा बल आरपीएफ की मौजूदगी रही, ताकि किसी भी प्रकार की अप्रिय घटना को रोका जा सके। मरेगा अभी बात करने लेके हम लोग थोड़ा मिलेंगे तो बिल्डिंग मरेगा गवर्नमेंट को पड़ेगा हम लोग। जैसे पानी गलत सुधा गिरा है, हम लोग पानी सुधा नहीं है हम लोग। कैसे निकालने का हम लोग खाने का वाला होगा, क्या खाएगा, खाना खाएगा वो लोग का। हमारे बच्चे अभी ये 40 साल से यहाँ पे सब बंजारा समाज और आदिवासी समाज यहाँ रह रहे थे। रेलवे प्रशासन की जगह में 40 साल से यहाँ ग्राम पंचायत ने उनको हर सुविधा दी थी। लाइट, रास्ता, स्कूल भी देख लिया यहाँ पे चालू किया था। और ये बारिश के टाइम में इन्होंने हम लोगों को 1 महीना दिया था उन्होंने कार्रवाई यहाँ से पुनर्वसन करने के लिए। और 1 महीने से हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि इनका कहाँ पुनर्वसन हो, क्योंकि यहाँ रहने वाले किसी के पास गैस सिलेंडर देखिल नहीं है। ये लकड़ी पे चूल्हा पे रहने वाले लोग हैं, चूल्हा पे खाना बनाने वाले लोग हैं, तो वो कहाँ फ्लैट में नहीं रह सकते हैं। तो इनको रहने के लिए भाड़े से रह नहीं सकते, इतना मोल मजूरी करके वो लोग काम कर रहे हैं। तो हम चाहते थे कि इनका किधर तो पुनर्वसन होना चाहिए, और पुनर्वसन होने के बाद ही इनके ऊपर कार्रवाई होना चाहिए था। अभी इन्होंने बारिश के टाइम पे ही ये कार्रवाई किया। अभी इनका कहाँ रहने का बंदोबस्त हुआ नहीं है। अभी ये सब इनके घर रास्ते पे आ गए हैं। अभी इनका फ्यूचर क्या है वो उनको भी खुद को मालूम नहीं है। तो मैं पुलिस प्रशासन से विनती करूंगा कि इनका जो 258 घर यहाँ पे थे उनका पुनर्वसन हो जावे, क्योंकि यहाँ रहने वाले विधवा महिला है, अपंग देखिल है, हैंडीकैप है, और अभी छोटे छोटे बच्चे कि जिनका अभी स्कूल का टाइम था, अभी यहाँ स्कूल के नज़दीक में तो अभी वो रह नहीं सकते। तो उनका पुनर्वसन करने के लिए महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने और रेलवे प्रशासन ने इनमें दखल लेके कार्रवाई होनी चाहिए।